All right, let's talk about this. This is a triple decker 3 layers cake by Bisconi cakes. It is made by Smile Industries जिनकी कोकोमो है. हमारे इनके ऑनर मिफ्ता इस्माइल अभी हमारे फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं. So let's dig right into its ingredients. It does have wheat flour, sugar, vegetable oil, fresh eggs, detox, dextrose, invert syrup, skimmed milk powder. ये स्किम्ड मिल्क पाउडर एक चीज़ इसमें है जो कि बाकी केक्स में नॉर्मली नहीं होती. ठीक है, ये बेसिकली मिल्क पाउडर होता है जिसके अंदर से फैट कम होता है, निकाल लिया जाता है. फिर इसमें ग्लिसरीन है, सिट्रिक एसिड है, कोकोआ पाउडर है, ग्लूकोज है, सोर्बिटॉल है, इमल्सिफायर्स हैं, बेकिंग पाउडर है, मेफ्रॉल प्रिजर्वेटिव्स हैं और वनीला पाउडर, सॉल्ट एंड फ्लेवर्स. तो इसका बेसिकली इसके अंदर दूध तो है, ठीक है, आप ये कह सकते हैं इसके अंदर इट डज कंटेन मिल्क, स्किम्ड मिल्क तो, बट इट इज़ ऑल्सो एक्सपेंसिव व्हेन कंपेयर टू इट्स राइवल्स. ठीक है, सो लेट्स गो टू इट्स न्यूट्रिशन चार्ट. न्यूट्रिशन चार्ट की इसकी अच्छी चीज़ ये है कि इसके अंदर पर सर्विंग का एक आपको वेट भी दिया गया है और पर सर्विंग आपको न्यूट्रिशन फैक्ट्स भी दिए गए हैं. इसके अंदर एनर्जी 490 किलो जाउल, 117.5 किलो कैलोरी हैं. तो बेसिकली आपको अगर आप वॉक करते हैं तो आपको अप्रोक्सीमेटली 2 घंटे लगेंगे कि आप इतना कैलोरीज बर्न कर सकें कि ये केक आपको जितनी एनर्जी देगा वो यूज़ हो. ठीक है, अगर आप साइकिलिंग करते हैं या रनिंग करते हैं वो एक अलग बात है. ठीक है, 2.5 ग्राम प्रोटीन, 5.1 ग्राम टोटल फैट, सैचुरेटेड फैट 2.2 ग्राम, जो अगेन इसमें ज़्यादा है, वो मेरे ख्याल से पाम ऑयल की वजह से ज़्यादा होंगे. शुगर 3.7 ग्राम और सोडियम, इसमें सोडियम की मकदार भी ज़्यादा है. ठीक है, और ऑयल्स इसमें नहीं लिखे कि कौन से यूज़ किए गए हैं. ठीक है, सोया लिखा गया है. तो ये चीज़ें हैं इसमें. ठीक है, तो इसको खोल कर देख लेते हैं. So let's see. Pretty neatly packed. ठीक है, so that's all. 38 ग्राम्स का ये केक है. ठीक है, इसके बाद एक चॉकलेट की लेयर है, उसके बाद इसकी 3 लेयर्स हैं. इन बिटवीन इसके 1 2 3 लेयर्स ऑफ चॉकलेट्स एंड 3 लेयर्स ऑफ ब्राउनी. इसको इन बिटवीन से भी देख लेते हैं. That's how it look. It does smell yummy. So that's all for today. फिर मैं आपके पास दोबारा आता हूँ कोई और प्रोडक्ट लेके. That's all. Thanks a lot. अल्लाह हाफिज़.